एक दिन जेरी नाम का एक गरीब कैट कूड़े के पास खड़ा होकर आइसक्रीम खा रहा था। वह बहुत थोड़ा खा ही रहा था कि अचानक उस पर मिट्टी गिर गई, जिससे उसकी आइसक्रीम खराब हो गई। यह देखकर अमीर बिल्लियाँ हंसने लगीं। जेरी को बहुत बुरा लगा, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसने मेहनत करने का फैसला किया। वह बरसात में भी काम करता रहा और थोड़े थोड़े पैसे कमाने लगा। उसकी मेहनत रंग लाई। धीरे धीरे उसके पास अच्छे पैसे इकट्ठा हो गए। फिर एक दिन वह उसी आइसक्रीम की दुकान पर गया और वहां से सबसे महंगी आइसक्रीम खरीदी। यह